अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दुनिया में सबसे पहले छींक किसको आई? यह सही इब्न हब्बान अल इहसान हदीस नंबर 7133 में मौजूद है। सबसे पहले छींक लेने वाले हजरत अनस बिन मालिक रदियल्लाहु अन्हु से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब आदम अलैहिस्सलाम में रूह डाली गई और रूह सर तक पहुंची तो आपको छींक आ गई। आपने फरमाया, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तर्जमा, तमाम तारीफें अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए हैं। तो अल्लाह ताला ने फरमाया, यरहमुकल्लाह, अल्लाह तुझ पर रहमत फरमाएगा। यानी दुनिया में सबसे पहले छींक लेने वाले हमारे जद अमजद हजरत आदम अलैहिस्सलाम हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। जज़ाकुमुल्लाह खैरा।